Hi friends, Rambabu Sharma, Safety Consultant CSM Vasas Return Trainer. Welcome to Sharma Safety Solution. आज का टॉपिक है विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है जो हर एक किसी के ज़िंदगी में लाइफ में परिवार में ज़रूर चीज़ मिलता है। वो क्या चीज़ है? तो जनरली आप इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कोई भी गैजेट्स है, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गया, आपका डेस्कटॉप हो गया, स्क्रीन वाला जो भी चीज़ इस्तेमाल करते हैं, डिस्प्ले स्क्रीन सिस्टम DES बोलते हैं, जिसमें स्क्रीन का इस्तेमाल होता है उसमें रेडिएशन आता है। रेडिएशन आप कौन सा रेडिएशन आता है? रेडिएशन माने प्रकाश, लाइट। दो तरह का लाइट होता है, अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड। तो अल्ट्रावायलेट UV रेडिएशन जो है, पराबैंगनी किरण जिसको बोलते हैं, तो बहुत ही नुकसानदायक है, बट तुरंत नहीं प्रभाव इसका पड़ता है, लॉन्ग टर्म में सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ते हैं। जैसे इस सिस्टम को देख सकते हैं, ये जो आपका सिस्टम है, इस सिस्टम से वर्किंग करिएगा कंटिन्यूअस तो बार बार इसका रेडिएशन आँख पे पड़ता है, जो रेटिना पे बार बार लॉन्ग टर्म में आँख दर्द करने लगता है, ये प्रॉब्लम आता है। और इसको टाइपिंग करते हैं तो लैपटॉप में तो पोजीशन चेंज कर लेते हैं, तो भी आपका फिंगर जो है इस पे प्रभाव पड़ता है। लॉन्ग टर्म ज़्यादा काम करते हैं तो ये सेंसलेस हो जाता है, सही से काम नहीं करता है, ये आपका प्रभाव पड़ता है, इफेक्टिवनेस होता है, अफेक्ट करता है बॉडी को। उसके बाद बॉडी पोस्चर का भी प्रॉब्लम आता है। बॉडी पोस्चर जो है लैपटॉप में, इसके थोड़ा सा डेस्कटॉप में क्या किया गया, डेस्कटॉप आप देख सकते हैं, डेस्कटॉप में क्या किया कि फिक्स कर दिया गया और चेयर रखिए, चेयर मूवेबल होना चाहिए बॉडी पोजीशन एडजस्ट करने के लिए। और इसमें भी सेम डिस्प्ले सिस्टम ये भी है, ये भी आँख पर प्रभाव करता है और लाइट पर प्रभाव करता है। सेम इसमें भी बटन्स यही है, कीबोर्ड बार बार काम करते हैं तो आपका लिगामेंट प्रॉब्लम, फिंगर सेंसलेस हो जाता है लॉन्ग टर्म के बाद। वो तो इक्विपमेंट ख़राब होगा बट आपको भी डायरेक्ट इम्पैक्ट करता है। सेम इस पर आप मोबाइल में भी देख सकते हैं, मोबाइल स्क्रीन ऑन किए, ठीक है, मोबाइल स्क्रीन ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं इसमें भी स्क्रीन आता है, लाइट आता है, कोई भी वीडियो वगैरह देखते हैं तो सेम वही चीज़ होता है, डिस्प्ले स्क्रीन से तो रेडिएशन आता है बार बार काम करने के लिए। तो काम तो करना है बट क्या करेंगे इसको रोकने के लिए आप कर सकते हैं, टाइम ड्यूरेशन को घटा सकते हैं, गैप्स को मेंटेन कर सकते हैं। ये सब पढ़ाया जाता है। ये सब जो है सेफ्टी रिलेटेड, सेफ्टी मतलब सब आपका जो कोर्स रिलेटेड ही नहीं है, ये लाइफ स्टाइल जो ज़िंदगी शैली है हर एक चीज़ के लिए जो इस्तेमाल इक्विपमेंट होता है, सिर्फ उसको इम्प्रूव करने के लिए होता है। अगर कंपनी में काम करते हैं कंपनी के बारे में सोचते हैं, बट सेफ्टी का व्यू मतलब है कि सिर्फ कंपनी के व्यू के बारे में हर एक चीज़ आपका जो सुरक्षा संबंधित पॉइंट है, गैजेट्स इस्तेमाल होता है, कोई भी चीज़ है, उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज़ को लाया गया है। हर एक चीज़, जिसे हाइजीन सेफ्टी बोलते हैं, हेल्थ सेफ्टी बोलते हैं, बाइक ड्राइविंग सेफ्टी बोलते हैं, 4 व्हीलर ड्राइविंग सेफ्टी बोलते हैं, क्या है, खाने पीने का बैलेंस डाइटिंग सेफ्टी बोलते हैं। ये सब सेफ्टी टर्म मतलब टर्मिनोलॉजी अलग अलग जो है, कोर्स अलग अलग बनाया गया है, मगर सेफ्टी आपको मेजर चीज़ है। तो ज़्यादा चीज़ इस्तेमाल करिएगा, उसका प्रिकॉशन जानकारी नहीं लीजिएगा तो नुकसान हार्मफुल करता है, जान लीजिए। इसको करने के लिए क्या कर सकते हैं, डेस्कटॉप को करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, बीच बीच में स्क्रीन से हट जाइए या कुछ गैप्स ले लीजिए, आपको थकान फील हो, ये चीज़ हो तो लगातार कंटिन्यूअस काम मत करिए, 10 मिनट 5 मिनट के लिए ब्रेक ले लीजिए। और चेयर का पोजीशन एडजस्टेबल होना चाहिए, क्योंकि वो तो स्क्रीन आपका एडजस्टेबल नहीं है डेस्कटॉप में, बट चेयर को आप एडजस्टेबल करना, फिक्स वाला पे मत काम करिए, नहीं तो बैक पेन प्रॉब्लम आएगा, फिंगर पेन आएगा, लॉन्ग टर्म में आएगा। क्योंकि स्केलेटन आपका है ना, बीच का स्केल आपका जो मेन बोन वो आपका बेंड हो जाता है, जिसकी वजह से बाद में लॉन्ग टर्म में आपका लंबे समय में लॉन्ग टर्म डिजीज आपका प्रॉब्लम आ जाता है। आँख का भी प्रॉब्लम आता है, आई स्ट्रेन वगैरह, आँख में तनाव, आँख दर्द, ये सब आंसू वाला प्रॉब्लम तो आता ही, बैक पेन भी आता है, पीठ दर्द, ये सब वो सब ज़्यादा, क्योंकि पोजीशन सही नहीं आता। उसके लिए आप चेयर का ऊपर नीचे करने वाला उसको उस तरह का डिजाइन पे आप काम करिए तो मेंटेन किया जाता है। फिर भी वो परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है, आप बॉडी पोजीशन चेंज कर दे, बीच में रेस्ट लीजिए, इंटरवल लीजिए। लैपटॉप में भी सेम यही चीज़ है, पोजीशन वहाँ क्या कर दिया गया, लैपटॉप में आप लेके उसको मूवेबल कर सकते हैं, उसमें चेयर फिक्स था, मूवेबल था, उसमें
डेस्कटॉप आपका फिक्स नहीं था, इसमें क्या कर दिया, डेस्कटॉप को मूवेबल कर दें। डेस्कटॉप मतलब उस सिस्टम को मूवेबल कर दिया गया, बट आप फिक्स हैं, जस्ट उसका रिवर्स है। बट इफेक्ट तो बॉडी को वही सेम चीज़ कर रहा है ना, रेडिएशन हो ही रहा है। तो आप इसको क्या कर अपने हिसाब से स्क्रीन को, इसको आप चेंज कर सकते हैं। आप इसको है डिस्प्ले को आप इसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, स्क्रीन को चेंज कर सकते हैं, जैसे हिसाब से गोदी पर लेके कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से कंफर्ट फील करिए, और इसमें भी लगातार काम मत करिए, इसमें भी गैप लीजिए, सेम प्रोसेस वही है। और ये लॉन्ग टर्म काम मत करिए, मेन ऑब्जेक्टिव यही है। इसमें बहुत सारा प्रभाव आता है, सेम चीज़ वही है। आँख का बहुत सारा केस भी आता है, मेन सबसे ज़्यादा चीज़ आँख बहुत ही कम महत्वपूर्ण चीज़ है। आँख के साथ बहुत हर एक पार्ट शरीर का महत्वपूर्ण चीज़ है। तो ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि जानते हैं बट इग्नोर करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए इफेक्टिव होता है, और इस पर बहुत सीरियस होना जरूरी है दोस्तों। और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करिए ज़रूर, और इस चैनल को फॉरवर्ड करिए जो उन लोगों को बेनिफिट होना चाहता है। और जो वीडियो पूरा नहीं देखना चाहते हैं, कृपया उस वीडियो को नहीं देखें, सिर्फ नॉलेज के लिए स्लाइड करके देखते हैं, तो उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, वो जानकारी कोई काम का आपका यूजलेस नहीं है। तो इस वीडियो को पूरा वीडियो कम से कम देखें। थैंक यू वेरी मच।